अल्लाह ताला ने वालिदैन के सारे हुकूक बयान करके फिर आखिर में फरमाया कि दुआ मांगो, हुकूक भी अदा करो, बाजू भी खुले करो, प्यार भी करो, खिदमत भी करो और दुआ भी करो। क्या दुआ करें? फरमाया वकुर रब्बिरहमहुमा, मुझसे कहो, दुआ करो मेरी बारगाह में, कहो रब्बिरहमहुमा, या अल्लाह उन दोनों पे रहम फरमा। कमा रब्बयानी सगीरा, जैसे उन्होंने मुझे बचपन में पाला था, उनकी खिदमत करो और फिर मेरे हुजूर उनके लिए